Hello learners, I am Om Prakash Kumawat, Assistant Professor from CKT College Arts, Commerce and Science College, New Panvel, Autonomous. In today's session, we are going to discuss our subject that is Cost Accounting, Semester 6. So in our syllabus, we have total 4 units. First one is Budgetary Control, second one is Contract Costing, then third one is Process Costing, fourth one is Introduction to Marginal Costing, fifth one is Introduction to Standard Costing, and last one is some emerging concepts of cost accounting. So in this session we are going to discuss a unit that is process costing, means basic part of process costing. So first one is introduction of process costing, means about process costing. First, process costing is a method of costing which is used to ascertain the cost of a product where material is passed through various stages of production where processes are carried on. Then conversion of raw material into finished good can be passed through single process or multiple processes. It depends on the nature of a product. Okay, and capability of the industry. Agar industry bada rahega, to process zyada lambi rahegi. Kyunki achha product banega, to different process se pass hoke jayega. Aur agar normal product banana hai, to single process bhi kafi hai. Then process costing is applied to industries where material has to pass through two or more processes for being converted into final product. Final product means what? Finished product. So first kya hota hai? Raw material, ye kan jayega WIP, and finally we will get finished good. To ye jo WIP hoga, work in progress, ye ho sakta hai ki single process mein finished good ban jaye, ho sakta hai ki multiple process apply ho. अगर मल्टीपल प्रोसेस अप्लाई होंगे तो उसको बोलेंगे हम लोग प्रोसेस कॉस्टिंग. सिंगल टाइम भी बनेगा तो भी क्या बोलेंगे? प्रोसेस कॉस्टिंग. ईच प्रोसेस इज ट्रीटेड एज कॉस्ट सेंटर. जितने भी प्रोसेसेस रहेंगे हर एक प्रोसेस को क्या बोलेंगे? कॉस्ट सेंटर. मतलब जहां पे भी प्रोडक्शन होगा उसको बोलेंगे कॉस्ट सेंटर. देन कॉस्ट ऑफ ईच प्रोसेस इज एक्युमुलेटेड एंड पर यूनिट कॉस्ट इज डिटरमाइंड. इन सिंपल वर्ड, कॉस्ट पर यूनिट ऑफ ईच प्रोसेस अगर हमको फाइंड करना है तो एक फॉर्मूला यूज होता है, दैट इज cost of output in a process divided by normal number of unit in the process. That is what? Input minus units of normal loss. Like agar hum baat karne gaye to suppose karo ki 10,000 material laya humne, units laye, right? Ho sakta hai ki pure ke pure use na, kuch to loss hoga, normal wastage to niklega. Hum consider karte 1000 ya 100 unit wastage nikal gaya. Aur wastage gaya to bacha kitna? Total 9900 unit. ये क्या होगा? अपना फिनिश्ड गुड्स जो बनेगा उसका आउटपुट. सो इनपुट क्या था? 10,000 यूनिट्स, है ना, नॉर्मल लॉस 100, आउटपुट मिला 9,900. और ये हम देखेंगे प्रैक्टिकल एग्जांपल में जो हम लास्ट में करेंगे. ओके, तो ये पॉइंट थे डिस्कस करने के लिए. सो फर्स्ट फीचर्स ऑफ प्रोसेस कॉस्टिंग. द फैक्ट्री इज डिवाइडेड इंटू डिफरेंट प्रोसेसेस. नॉर्मल है अ सेपरेट अकाउंटिंग इज टू बी मेंटेन फॉर ईच प्रोसेस. सपोज करो एक प्रोडक्ट जा रहा है तीन प्रोसेस से, दैट इज प्रोसेस ए बी एंड सी. सो वी हैव टू प्रिपेयर थ्री अकाउंट, दैट इज प्रोसेस ए अकाउंट, है ना, देन प्रोसेस बी अकाउंट एंड प्रोसेस सी अकाउंट. अगर दो प्रोसेस रहेंगे तो दो अकाउंट, तीन रहेंगे तीन, चार रहेंगे चार, एक रहेगा एक. इट डिपेंड्स ऑन नेचर ऑफ प्रोडक्ट. देन फाइनल प्रोडक्ट इज द एंड रिजल्ट ऑफ सीरीज ऑफ ईच प्रोसेस. सपोज करो ए में जो प्रोडक्शन हुआ, है ना, तो ये क्या बनेगा? आउटपुट. इसका एंड रिजल्ट होगा आउटपुट. ये आउटपुट फिर नेक्स्ट प्रोसेस में क्या बनेगा? इनपुट. देन बी में फिर ये एंड होगा तो ये बी का आउटपुट, बी का आउटपुट बनेगा नेक्स्ट प्रोसेस में इनपुट. और लास्ट में फाइनली मिलेगा हमको फिनिश्ड गुड्स. देन द आउटपुट ऑफ वन प्रोसेस बिकम्स द इनपुट ऑफ नेक्स्ट प्रोसेस एंड सो ऑन अंटिल द फाइनल प्रोडक्ट इज ऑब्टेंड. Then it is also possible to obtain joint product or byproduct from the use of raw material or production technology. चलो अब ये देख लेते हैं joint product और byproduct में difference क्या. So ये रहा joint product, means what? When in industry two or more than two products having significant or equal economic importance are produced is called joint product. जैसे example from a wood, एक लकड़ी थी उससे आपने एक door बना लिया और एक window बना ली. अब डोर का अपना अलग इंपॉर्टेंस है, विंडो का अपना अलग इंपॉर्टेंस है, जिसको बोलेंगे जॉइंट प्रोडक्ट. मतलब एक ही रॉ मटेरियल से दो आइटम बना लेना जिसका इक्वल वैल्यू होगा. इक्वल वैल्यू मीन्स व्हाट? रुपीज वैल्यू इक्वल नहीं होगा. डोर का अलग वैल्यू होता है, विंडो का अलग वैल्यू होता है ना. या दूसरा एग्जाम्पल फ्रॉम अ क्रूड ऑयल, अ कंपनी कैन प्रोड्यूस आइदर पेट्रोल या डीजल या लुब्रिकेंट ऑयल. इसको बोलेंगे जॉइंट प्रोडक्ट. मीन्स एक ही मटेरियल से दो या तीन यूनिट बना लेना जिसका अपना अलग अलग वैल्यू होगा और अलग अलग इंपॉर्टेंस होगा.
What is byproduct? Byproduct means what? When a product is produced or recovered from scrap or wastages from the process, main product. They are of less importance or value as compared to main product. अब जैसे एग्जाम्पल के लिए तौर पे इन डेयरी इंडस्ट्री बटर और चीज इज द मेन प्रोडक्ट बट बटर मिल्क इज द बाय प्रोडक्ट. जैसे मान लो वो बटर बना रहा होगा तो बटर को फेंटता है ना, फेंटने पे क्या मिलेगा, बटर अलग निकल जाएगा और बाद में क्या बचेगा, बटर मिल्क. तो मेन प्रोडक्ट क्या था, बटर, और उसी के वेस्टेज से जो स्क्रैप था उससे क्या बनाया हमने, बटर मिल्क. सेकेंड एग्जाम्पल ले तो शुगर, अगर हमको शुगर प्रोड्यूस करना है तो उसका रॉ मटेरियल क्या था, शुगर केन. तो शुगर केन से मेन प्रोडक्ट बनेगा क्या, शुगर. उसका जो वेस्टेज बचेगा उसको बोलते हैं हम लोग मोलासेस, मोलासेस से क्या बनता है, जैगरी. तो ये हो जाएगा इसका बाय प्रोडक्ट. जॉइंट प्रोडक्ट में क्या होगा, एक ही मटेरियल से दो या तीन अलग अलग आइटम बनाएंगे जिसका अपना अलग इंपॉर्टेंस रहेगा. बाय प्रोडक्ट मीन्स वॉट, जो मेन प्रोडक्ट बना रहे थे उसमें कोई वेस्टेज बच गया तो उस वेस्टेज से एक अलग प्रोडक्ट बनाना, उसको बोलते हैं हम लोग बाय प्रोडक्ट. Then next the chances of abnormal loss or abnormal profit may also be there, which are dealt separately in the process costing. Now what is normal loss, abnormal loss and abnormal gain. Normal loss means what, जो normally होगा ही होगा, जो company मान के चलता है कि होगा. ये कैसे पता चलेगा, scientific study से पता चलता है कि इतना हमारा हर बार production में इतना इतना wastages होगा, तो normal है, इसलिए उसको क्या बोलते हैं, normal loss. So in each process there is a certain quantity of loss which cannot be eliminated. This can be due to evaporation, shrinkage हो गया, spoilage or unavoidable reasons. It cannot be avoided. जिसको avoid नहीं किया जा सकता वो होगा ही होगा, चाहे कुछ भी कर लो. हाँ, हो सकता है उसको control कर लो but zero नहीं हो सकता, कुछ तो होगा. Normal loss is calculated as a percentage of input introduced. जैसे मान लो कि 10,000 units लाए आप लोग, आपको पता है कि हर बार 5% का हमको loss होता है, तो 10,000 का 5% कितना आएगा, 500, right? तो 500 का loss normal होगा ही होगा. For the production in respective processes, the normal loss is determined in advance on the basis of scientific study and the nature of raw material. A scrap value is considered while calculation of amount of normal loss. एक ये जो भंगार होगा, जो wastage निकलेगा, इसको हम लोग multiply करेंगे scrap value से, तो हमको amount मिल जाएगा इसका. Then आता है abnormal loss, means what? जैसे 500 आपका unit loss होने वाला था, ये तो था ही. बट मान लो 500 की जगह 700 हो गया, तो ये जो 200 एक्स्ट्रा हुआ इसको क्या बोलेंगे, अबनॉर्मल लॉस. जो नॉर्मल नहीं था, नॉर्मल कितना था, 500, बट हमारी गलती की वजह से कितना हो गया, या कोई भी कंडीशन सिचुएशन आ गई रहेगी उसमें 700 हो गया, तो 200 एक्स्ट्रा हुआ, तो इसको क्या बोलेंगे, अबनॉर्मल लॉस. तो अबनॉर्मल लॉस अराइजेस व्हेन एक्चुअल लॉस इज ओवर एंड अबव द नॉर्मल लॉस. इफ अ पॉसिबिलिटी ऑफ नॉर्मल लॉस इज 50 यूनिट्स बट द एक्चुअल लॉस इज 60 यूनिट, मतलब होना था 50 बट हो गया कितना, 60. So 10 unit ये क्या रहेगा आपका, abnormal loss. It is a part of process which is caused under abnormal situation in the factory. Abnormal loss is avoidable and that can be controlled by the management. इसको आप control कर सकते हो. Example के लिए जैसे labor strike हो गया तो कोई काम नहीं करेगा तो loss है. Breakdown of machinery, machine ही खराब हो गया आपका तो normal loss होगा होगा. तो ये क्या हुआ, abnormal loss. तो machine को आप repair कर सकते हो, labor strike उनकी मांगे पूरी करके fulfill कर दो तो आपका ये काम बन जाएगा. तो ये आप avoid या manage कर सकते हो. Now what is abnormal gain? जैसे loss होना था 500 but हुआ कितना 300, तो 200 को loss कम हुआ अपना, इसको क्या बोलेंगे, ये benefit में चले गए हम, तो इसको बोलेंगे abnormal gain. So abnormal gain, okay, abnormal gain arises when actual loss is less than normal loss. जैसे example के लिए if a possibility of normal loss is 50 unit but the actual loss is 30 unit. So abnormal gain कितना हुआ, 20 unit. होना था 50 unit but हुआ 30 unit, तो 20 unit बच गए, तो ये क्या रहेगा, abnormal gain. Abnormal gain arises due to rise in efficiency of a production department. Then आएगा अपना, हाँ, industries where process costing is apply. कहाँ कहाँ पे process costing apply होता है, तो कहाँ कहाँ पे होगा, manufacturing industry हो गया, जैसे example iron and steel हो गया, cement हो गया, paper हो गया, rubber, ceramic, paint. Then chemical industry में use होता है, like chemical हो गया, soap, oil, medicines. और कहाँ पे use होगा, mining industries में, like mineral, कोल, सल्फर, गोल्ड, आयरन, जिंक, गैस. और कहाँ पे यूज होता है, पब्लिक यूटिलिटी वर्क, जैसे इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन, वाटर सप्लाई. इन इंडस्ट्रीज में प्रोसेस कॉस्टिंग अप्लाई होगा. देन ये रहा प्रोफार्मा प्रोसेस कॉस्टिंग. ओके, प्रोसेस अकाउंट डेबिट साइड में आएगा इनपुट, देन रॉ मटेरियल, वेजेस, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, मशीन ओवरहेड, फैक्ट्री एक्सपेंसेस, और अब नॉर्मल गेन हुआ तो वो.
और क्रेडिट साइड में आएगा नॉर्मल लॉस, परसेंटेज ऑफ इनपुट, सेल ऑफ बाय प्रोडक्ट, अबनॉर्मल लॉस और आउटपुट ट्रांसफर टू नेक्स्ट प्रोसेस। ओके, ये तो था नॉर्मल फॉर्मेट। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल। ओके, थैंक यू।